नारायण नारायण। नमस्ते बेटा, मैं आपको आज एक खांसी की दवाई बताने वाली हूँ। चाहे वो कैसी भी हो, घरेलू दवाई है, आप घर में आसानी से उसको बना सकते हो। अदरक का रस ले लीजिए 1 चम्मच और उसको गैस पे चमचा चढ़ा के उसमें घी डालिए, फिर अदरक का रस को छोंक दीजिए। उसके बाद एक लौंग लेनी है, लौंग को गर्म करके गैस पे फिर उसको पीसनी है, वो डाल देंगे। और उसके बाद उसमें घी में छोंकना अदरक का रस, लौंग, और उसके बाद आपको शहद में मिला के देनी है। आपकी कैसी भी खांसी हो आपको आराम आएगा। और बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी आप दे सकते हो। और आप मेरे इसको सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन दबाइए। फिर मैं आपको और भी जो अच्छे अच्छे नुस्खे होंगे आपको बताऊंगी, लाइक करिए तो मेरा हौसला और बढ़ेगा। आपको और भी अच्छे अच्छे नुस्खे बताऊंगी, इससे खांसी बिल्कुल ठीक होगी। 2 दिन दीजिए, आपके कैसी भी खांसी हो ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।